आज हम लेकर आ गए लेडीज प्रोडक्ट पर मैंने कहा आज वीडियो बना लें। आज लेकर आ गया हूँ रेमिंगटन का जो है ना हेयर ड्रायर है। ये छोटा हेयर ड्रायर है, ये बड़ा हेयर ड्रायर है। जैसा कि आपको पता है कि सर्दियों का मौसम है, जरूरी नहीं कि ये मेकअप के दौरान ही इस्तेमाल हो, है तो ये मेकअप के दौरान जो हेयर बनाने के लिए टूल्स होते हैं, मगर ये है कि सर्दियों में आप जब नहाएं, जैसे लेडीज नहाती हैं, बाल जल्दी सूखते नहीं है, तो उसके लिए ये सुखाने के लिए बड़े काम देते हैं। जरूरी नहीं कि लेडीज ही, जेंट्स भी सुखा सकते हैं। इसमें ये आ गया हमारे पास एक छोटा साइज, ये देखिए ये आ जाता है छोटा साइज, और बड़ी प्यारी चीज़ है, ज़बरदस्त पिंक सा कलर है, और उसमें ये आ गया बड़ा साइज। तो इसकी जो हमने प्राइस रख दी है ना, प्राइस बड़ी रीजनेबल है। ये हर घर में होना ज़रूरी है। बच्चों के जैसा कि नहाते हैं सर्दियों में, बाल जल्दी खुश्क नहीं होते, जल्दी सूखते नहीं, उनके लिए ये बड़ी ज़बरदस्त है। तो ये हमने छोटा साइज रिमिंगटन का रख दिया सिर्फ और सिर्फ 1250 रुपये में मिलेगा। और ये 1500 रुपये में आपको मिलने वाला है, 1500 रुपये का ये आपको मिलेगा। तो ये चीज़ें जो ये प्रोडक्ट हर घर में होना लाजम है, क्योंकि जल्दी जल्दी बाल खुश्क हो जाएंगे, जल्दी जल्दी सूख जाएंगे। दें हमें ऐसी ही प्यारी नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।